Hi everyone, welcome to my channel Enhance Your Study. Today's video is especially for UP, TGT, PGT, AVS, NVS and GIC examination students who is preparing for these examinations. This video is very helpful for that students, because in this video we discuss about the full biography of William Wordsworth, because if I analyze the previous year question paper of PGT, many times the question was asked from the biography of the author. So I have made this video for the students who is preparing for the examinations. I have collected many sources and I have made and prepared for this video so that you get a benefit of this video. Fine? But this is a humble request to every student. If you are new in this channel, please like and subscribe this channel and share this channels, because every student to take the benefit of this challenge. So let us begin this video. In this slide we will discuss about the birthplace of William Wordsworth's mother and father's name, what is the profession of his parents, everything we will discuss about. First point is clear that William Wordsworth was born at Cockermouth. If you talk about the birthplace, he was born Cockermouth in Cumberland on 7th April 1770. William Wordsworth was born at Cockermouth in Cumberland on 7th April 1770. Remember it? The date of birth is very important for the exam point of view. Fine. William Wordsworth was the second of the five children born to John Wordsworth and Annie Cooksons. You know what? That the father of William Wordsworth is John Wordsworth. So don't be confused about it, that William Wordsworth is the author and the father of the William Wordsworth is John Wordsworth, and mother name is Annie Cooksons. Remember it? Father's name is John Wordsworth and mother name is Annie Cooksons. There are total five children of John Wordsworth and Annie Cooksons. And William Wordsworth was second son of his parents. Right? John Wordsworth was a legal agent for James Lowther, the first Earl of Lonsdale, while Annie Cookson was the daughter of Linen Draper. Friends, Linen Draper means a person who sells the best chiz, which is made of clothes, means कपड़े की बनी हुई बेस्ट चीज को बेचने का जो काम करता है, that is called linen draper. William Wordsworth की जो मदर थी वो linen draper की डॉटर थी. And John Wordsworth agent थे, legal agent for James Lowther, जो कि फर्स्ट अर्ल ऑफ लॉन्सडेल थे. He had three brothers named Richard, John, Christopher and one sister Dorothy.
John Wordsworth was very close to his sister. Sister name is Dorothy, with whom he started an intense and lifelong friendship. It is considered that he was so closely to his sister and loved very much. And he shared everything related to his life, his thoughts, his feelings, everything. As a child, he attended the grammar school near Coppermouth Church and Annie Bridget's school at Penrith. Here, I will discuss about an important point is that Dorothy Wordsworth, the sister of William Wordsworth, had inspired very much through William Wordsworth, and William Wordsworth has dedicated to many poems to directly Dorothy Wordsworth. अपने सिस्टर से बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस थे और इसलिए बहुत सी उनकी जो पोएम्स थी वो उन्होंने डायरेक्टली डेडिकेटेड की है या एड्रेस की है अपनी सिस्टर दोरोथी को. लाइक टिंटन एबे में भी हम देखते हैं, उसमें भी डिस्क्रिप्शन है दोरोथी वर्ड्सवर्थ का. ओड टू ड्यूटी ये बहुत ही फाइनेस्ट एग्जांपल हैं वर्ड्सवर्थ की पोएम के, जिसमें दोरोथी का डिस्क्रिप्शन हमें देखने को मिलता है. फाइन, विलियम वर्ड्सवर्थ ने एजुकेशन ग्रामर स्कूल से ली जो कि कॉकरमाउथ चर्च के पास था, एंड आफ्टर दैट ही एंटर्ड एंड बिरकेट स्कूल एट पेनरिथ. और इसके बाद पेनरिथ में उन्होंने बिरकेट स्कूल में एजुकेशन ली. आई होप यहाँ तक क्लियर है आपको एवरीथिंग. दोस्तों एक बात और बताना चाहूँगी, बहुत ही हेल्पफुल है ये वीडियो आप सबके लिए, क्योंकि एग्ज़ाम में चाहे वो टीजीटी का हो, पीजीटी का हो, इवन जीआईसी बायोग्राफी से रिलेटेड भी क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे. आपको बायोग्राफी पता होनी चाहिए. टीजीटी में आपके सिलेबस में ओनली 4 ऑथर्स हैं, जिसमें कि वर्ड्सवर्थ, मिल्टन, शेक्सपियर, जॉन वॉल्सवर्थ. इनके बारे में फुल डिटेल, फुल बायोग्राफी, इम्पोर्टेंट वर्क्स, डिटेल्स, एवरीथिंग सब कुछ पता होना चाहिए. इसीलिए मैंने यहाँ पर ये वीडियो बनाया है, जिससे कि आपको फुल बायोग्राफी ऑथर के बारे में पता हो सके. इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो में भी आपके जो सिलेबस में ऑथर हैं उनकी बायोग्राफी को हम डिस्कस करेंगे, इम्पोर्टेंट वर्क्स क्या हैं वो सब डिस्कस करेंगे, कोटेशन को भी हम डिस्कस करने वाले हैं. एवरीथिंग विल बी डिस्कस अबाउट इन दिस चैनल. इसलिए चैनल से जुड़े रहिए, कनेक्टेड रहिए और शेयर करते रहिए. मदर डाइड इन 1778 and he was sent to Hawkstead Grammar School in Lancashire. And after that, in 1783, his father died. That is very remorseful for the William Wordsworth. And it was during his stint at Oxford Grammar School that William Wordsworth realized his firm love for his poetry. While living in Oxford Grammar School, the first time William Wordsworth felt that his intense love for his poetry, and so decided to write the poetry. In 1783, William Wordsworth entered St. John College
at Cambridge University. 1787 to 1791, where he did not like the atmosphere of college. While studying in St. John College, he did not like the atmosphere of the college. And first time he published his first piece of writing, a sonnet, in European magazine. So he started his career as a sonnet. In 1790, William Wordsworth spent the summer and autumn walking tour in France, Switzerland, Alps, Italy and Germany, which is described in descriptive sketches composed in 1792. His work Descriptive Sketches, which was composed in 1792. He has sought the journey of France, Switzerland, Alps, Italy and Germany. Fine. If I read the descriptive sketches, which is composed in 1792 and published in 1793, you find a description of his tour, his journey, like France, Switzerland, Alps, Italy and Germany. Fine. In 1791, he took an ordinary BA degree at Cambridge. इसके बाद 1791 में उन्होंने कैम्ब्रिज से BA की डिग्री ली. Then Wordsworth returned to France, where he formed a passionate attachment to his two French women, Annette Ware. When he returned to France, he was attracted. He attracted two French women named Annette Ware. After this, he is pregnant and born a child, born his daughter Caroline. The child was born in December 1792. He did not marry to any Wellens. When the child was born in 1792, William Wordsworth had to return to England, because at that time the war between England and France. So he had to return to England. England और France के बीच एक war छिड़ गया था, जिसकी वजह से उन्हें England वापस आना पड़ा और वो अपनी daughter को नहीं देख सके. फर्स्ट टाइम उन्होंने अपनी डॉटर को देखा, एट दैट टाइम सी वॉज 9 ईयर्स ओल्ड. आई होप यहाँ तक क्लियर है आपको. आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड. इन 1795 विलियम वॉर्ड्सवर्थ एंड डोरोथी मूव्स टू डॉर्सेट इंग्लैंड एंड ही मीट्स फेलो पोएट्स सैमुअल टेलर कॉलरिज. This point is very very important, because first time William Wordsworth and Dorothy meets to Coleridge. Coleridge is also contemporary writer of the William Wordsworth, means romantic sports. Okay. तो याद रखना है कि first time
विलियम वर्ड्सवर्थ और कॉलरिज की जो मुलाकात है 1795 में हुई थी। वर्ड्सवर्थ एंड डोरोथी मूव इन 1797 टू एल्फोक्सडेन हाउस नियर ब्रिस्टल। आफ्टर दैट द फर्स्ट मीटिंग ऑफ विलियम वर्ड्सवर्थ एंड डोरोथी इज 1795 एंड द सेकेंड मीटिंग इज 1797 इन एल्फोक्सडेन हाउस नियर ब्रिस्टल। ओके, while living with Dorothy L. Alfoxden's house, Wordsworth became friends with the fellow poets Samuel Taylor Coleridge. That meeting is very, very fruitful for both the writers, both the poets. They formed a partnership that could change both poets' life. ऐसा माना जाता है कि 1797 में जब उनकी दोनों की सेकेंड मीटिंग हुई थी, इसके बाद दोनों राइटर की जो लाइफ थी वो टोटली चेंज हो गई थी। व्हाई? बिकॉज आफ्टर दैट उनका एक मास्टरपीस वर्क आया था जो इंग्लिश लिटरेचर में बहुत ही फेमस था। First it turned him away from the long poems on which he had labored since Cambridge days. जब उनकी मुलाकात हुई तो इसके बाद कैम्ब्रिज में ही उन्होंने स्टार्ट कर दी थी अपनी पोएम को लिखना। वो पोएम थी विलियम वर्ड्सवर्थ सेंटर एबी लिख रहे थे और जो कॉलेज थे वो द राइम ऑफ द एंशिएंट मैनर्स। तो नहीं, अपने कैम्ब्रिज के दिनों में ही नहीं, जिस समय वो कैम्ब्रिज में एजुकेशन ले रहे थे उसी समय से उन्होंने हार्ड वर्क करना स्टार्ट कर दिया। दिस इंक्लूड इज पोएम ऑफ सोशल प्रोटेस्ट लाइक सैलिसबरी प्लेन, लोको डिस्क्रिप्टिव पोएम्स सच एज एन इवनिंग वॉक एंड डिस्क्रिप्टिव स्ट्रेचेस, पब्लिश इन 1793। यानी एन इवनिंग वॉक एंड डिस्क्रिप्टिव स्केच विच वॉज पब्लिश इन 1793 बट स्टार्टेड इन कंपोज इन 1792 बट पब्लिश इन 1793 एंड द बॉर्डर्स अ ब्लैंक वर्स ट्रेजेडी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ही रोट ब्लैंक वर्स ट्रेजेडी Named the Borders, exploring the psychology of guilt. और इसमें उन्होंने psychology of guilt के बारे में बताया है। Border इनका एक blank verse tragedy है। After that, stimulated by Coleridge and the influence of nature. And his sister Wordsworth began in 1797 to 1798. यहाँ पर प्रिंट ये मिसप्रिंट हो गया है, यहाँ पर 1798 है। ओके, टू कंपोज द शॉर्ट लिरिकल एंड ड्रामेटिक पोएम्स फॉर विच ही इज बेस्ट रिमेम्बर बाई मेनी रीडर्स। कॉलरिज और विलियम वर्ड्सवर्थ नेचर से बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस थे। जो उनकी सिस्टर थी डोरोथी वर्ड्सवर्थ वो भी नेचर को बहुत ज्यादा लाइक करती थी। विलियम वर्ड्सवर्थ ने स्टार्टेड किया 1797 से 1798 के बीच में कंपोज की उस शॉर्ट लिरिकल एंड ड्रामेटिक पोएम्स को, और जो राइटर्स थे कई ऐसे रीडर्स थे जो उनकी इस पोएम को बहुत ज्यादा पसंद भी किया और इस वजह से उन्हें आज हम रिमेम्बर करते हैं। दीज पोएम्स अपीयर्ड इन 1798 इन स्लिम एंड एनोनिमसली ऑथर्स वॉल्यूम इन टाइटल लिरिकल बैलेट। जो पोएम उन्होंने उस टाइम लिखी थी वो एनोनिमसली लिरिकल बैलेट में अपीयर्ड हुई थी। लिरिकल बैलेट की हम बात करें तो ये 1798 में पब्लिश हुआ था एंड
1798 से ही रोमांटिक पीरियड स्टार्ट माना जाता है। लेडीटर बैरेट्स के 4 वर्जन आए, जिसमें जो सबसे पहला था 1798 में, इसका जो सेकंड प्रीफेस आया था दोस्तों वो 1800 यानी 1800 में आया था। इसके बारे में हम डिटेल में आगे डिस्कस करेंगे, फिलहाल अभी हम यहाँ पर सिर्फ ये आपको बता रहे हैं कि जो मिलकर बैलेट था वो 1798 में पब्लिश हुआ था और उसमें कुछ एनोनिमस पोएम को पब्लिश करवाया गया था। विच ओपन विज कॉल्ड इज लॉन्ग पोएम द राइम ऑफ एंसर मैनर एंड क्लोज विथ वर्ड्स वर्स्ट इन तरह। अगर लिरिकल बैलेट के हम बिगनिंग की बात करें, उसकी जो स्टार्टिंग की जो पोएम है वो कॉलरिज के राइम ऑफ द एंसर मैनर और जो इसकी क्लोजिंग पोएम है लिरिकल बैलेट की वो टिंटन एबे से एंड होती है। दोस्तों जो लिरिकल बैलेट है इज कोलाबोरेशन ऑफ विलियम वर्ड्स वर्ड्स एंड द कॉलरिज पोएम्स। ये कॉलरिज और विलियम वर्ड्स वर्ड्स की पोएम का कलेक्शन है, दोनों ने कंट्रीब्यूट किया है लिरिकल बैलेट में और अपनी पोएम को उसमें कंट्रीब्यूट भी किया है। तो अगर लिरिकल बैलेट की हम फर्स्ट पोएम की बात करें तो जो फर्स्ट पोएम स्टार्ट होती है कॉलरिज की जो पोएम है द राइम ऑफ द एंसर मैनर एंड जो इसकी एंडिंग होती है यानी क्लोज्ड होती है वो टिंटन एबे से एंड होती है। एज ही डिक्लेयर्ड इन ए प्रीफेस टू सेकेंड एडिशन 2 ईयर्स लेटर। दोस्तों जो इसका सेकेंड एडिशन था वो आफ्टर 2 ईयर्स बाद पब्लिश हुआ था, मींस 1800 में। देयर ऑब्जेक्ट वॉज टू चूज इंसिडेंट्स एंड सिचुएशंस फ्रॉम कॉमन लाइफ एंड रिलेट और डिस्क्राइब देम इन ए सिलेक्शन ऑफ लैंग्वेज रियली यूज बाय मेन ट्रेसिंग इन देम द प्राइमरी लॉज ऑफ आवर नेचर। इसके अगर हम ऑब्जेक्टिव की बात करें, लिरिकल बैलेट की ऑब्जेक्टिव की बात करें तो इसमें हम देखते हैं कि एक कॉमन लाइफ को दिखाया गया है, कॉमन लाइफ की सिचुएशन को दिखाया गया है, इंसिडेंट्स को दिखाया गया है, नेचर को हम डिस्क्रिप्शन देखने को मिलता है, डेली लाइफ में जो हमारे साथ हैपनिंग होती हैं वो सब हम इन पोएम में देखते हैं। फाइन, नेक्स्ट स्लाइड में हम नेक्स्ट पॉइंट को डिस्कस करेंगे। इन 1799 विलियम एंड डोरोथी वॉर्ड्सवर्थ वर लिविंग इन डॉग कॉटेज एट डाउन एंड ग्रैसमर। He began to work on autobiographical poem about his experience in France. Talk about in 1799, William and with Dorothy Wordsworth, जो कि डॉग कॉटेज में रह रहे थे, जो कि ग्रैसमेर में है, वहीं पर उन्होंने स्टार्ट किया अपनी ऑटोबायोग्राफिकल पोएम लिखना। जो फ्रांस में जो उन्होंने एक्सपीरियंस किया था उसको उसमें डिस्क्राइब किया है। ड्यूरिंग हिज लाइफ वर्ड्सवर्थ कॉल्स द अनपब्लिश्ड वर्क द पोएम टू कॉलरिज। रिमेंबर इट, अनपब्लिश्ड वर्क द पोएम टू कॉलरिज, इट इज लेटर नोन द एज प्रिल्यूड। प्रिल्यूड जो पहले पोएम टू कॉलरिज मींस कि ये जो पोएम है प्रिल्यूड वाज डेडिकेटेड टू एसटी कॉलरिज। वर्ड्सवर्थ ने प्रिल्यूड को डेडिकेट किया है कॉलरिज को, इसीलिए पहले इसका जो दोस्तों नाम था वो था पोएम टू कॉलरिज। आफ्टर दैट इसको चेंज किया गया और इसको एक न्यू नेम दिया गया द प्रिल्यूड। फाइन, तो ऐसे माइनर से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं कि प्रिल्यूड का पहले क्या नाम था। रिमेंबर इट, पोएम टू कॉलरिज। फाइन, एंड इन 1800 लिरिकल बैलेट रिवाइज्ड प्रीफेस एडिट। जनरली वी सी इट दैट फर्स्ट केम द प्रीफेस एंड आफ्टर दैट द पोएम, बट इन द लिरिकल पैलेस फर्स्ट केम द लिरिकल बैलेट एंड आफ्टर दैट एड द प्रीफेस एंड नेम्ड द प्रीफेस टू लिरिकल बैलेट। 1800 में लिरिकल बैलेट का प्रीफेस आया जिसे प्रीफेस टू लिरिकल बैलेट कहा जाता है।
और 1798 में लिखकर बैलिस्ट पब्लिश हुआ। वॉर्ड्सवर्थ मैरिज मैरी हचिनसन ऑन अक्टूबर 1802, 2 अक्टूबर 1802 को उन्होंने वॉर्ड्सवर्थ ने मैरी से शादी कर ली थी। इन 1803 ही हिज सन जॉन बॉर्न एंड 1805 वॉर्ड्सवर्थ सेकेंड चाइल्ड डोरोथी डोरा वॉर्ड्सवर्थ इज बॉर्न एंड इन 1805 में जो उनकी सेकेंड डॉटर थी डोरोथी, जिसको शॉर्ट में डोरा भी कहते हैं, वॉर्ड्सवर्थ वो बॉर्न हुई थी। वॉर्ड्सवर्थ ग्रोज टू क्लोज टू डोरा, वो अपनी डॉटर डोरा से बहुत ज़्यादा क्लोज थी। सी इंस्पायर्स मैनी ऑफ हिज पोएम बिगिनिंग विद एड्रेस टू माई इन्फेंट डॉटर, और उन्होंने अपनी कई पोएम में उनका डिस्क्रिप्शन भी किया है और उनमें से एक है एड्रेस टू माई इन्फेंट डॉटर। तो उनकी जो पोएम है डोरा, उसको उन्होंने इस पोएम में एड्रेस किया है। तो आई होप यहाँ तक क्लियर है आपको सब कुछ, एवरी पॉइंट आपको लर्न होने चाहिए। एक सीक्वेंस में उन्हें बना लीजिए, शॉर्ट एनक्रिप्शन नोट्स बनाइए और एक क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में उसे बनाइए, ठीक है, जिससे कि आपको लर्न करने में आसानी हो। आइए नेक्स्ट स्लाइड की ओर मूव करते हैं। इन 1805 Wordsworth finishes his poem to Coleridge, but refuses to publish it until he has completed The Recluse. 1805 में William Wordsworth ने अपनी poem to Coleridge को finish किया, but he did not publish and refused to it because at that time he was not completed The Recluse. और जब तक रिक्लूज नहीं कंप्लीट हो गई तब तक उन्होंने पोएम्स टू कॉलेज को पब्लिश नहीं करवाया था। रिक्लूज एक उनका बहुत ही लॉन्ग पीस वर्क माना जाता है और पोएम्स टू कॉलेज में उसका एक प्रोलॉग देखने को मिलता है। आफ्टर दैट विलियम यंगर ब्रदर जॉन वॉर्ड्सवर्थ डाइज इन शिपरेक। इसके बाद उनके जो उनका जो छोटा भाई था जॉन वॉर्ड्सवर्थ, उसकी डेथ हो जाती है दोस्तों। And 1807, Wordsworth published his collection Poems in Two Volumes. Remember it? कि 1807 में उनकी Poems in Two Volumes का collection आया। The book contains the poem Old Intimation of Immortality from Recollection of Early Childhood. और Poems in Two Volumes में उनका जो ओड है द इंटीमेशन ऑफ इमोर्टैलिटी फ्रॉम रिकलेक्शन ऑफ अर्ली चाइल्डहुड, उसको उसमें इंक्लूड किया गया था। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, ठीक है, ये कि 1807 में उनकी पोएम्स टू पोएम्स का कलेक्शन आया और ओड इंटीमेशन ऑफ इमोर्टैलिटी को उसमें इंक्लूड किया गया। इन 1807 वॉर्ड्सवर्थ फोर्थ चाइल्ड डॉटर कैथरीन, इसके बाद उनकी जो फोर्थ उनका जो फोर्थ चाइल्ड था जो कि एक डॉटर थी वो बॉर्न हुई। इन 1810 में द वॉर्ड्सवर्थ फिफ्थ एंड फाइनल चाइल्ड सन विलियम इज बॉर्न। 1810 में विलियम वॉर्ड्सवर्थ का फिफ्थ एंड फाइनल चाइल्ड जो विलियम था वो बॉर्न हुआ। वॉर्ड्सवर्थ इज ग्रोइंग इज फ्रेंड्स फ्रॉम कॉलरीज हु इज एडिक्टेड टू ओपियम एंड फील्स बर्डन बाई हिज केयर। It is considered that after that, from 1810, the distance between Wordsworth and William is too far, because at that time Coleridge was addicted to opium, and William Wordsworth did not like his nature, and he feels burden by his care. Coleridge feels burden by his care. मैं ऐसा फील होता कि जैसे वो वॉर्ड्सवर्थ की केयर में बहुत ज़्यादा बर्डन फील कर रहे। When Coleridge
Alice moves out of Wordsworth's warn a mutual friend against taking him in his distorted. और इसके बाद धीरे धीरे दोनों के बीच में दूरियां बढ़ती रहीं और जो दोनों के आइडियाज थे वो एक दूसरे से सेपरेट होने लगे, जो सिमिलैरिटीज थी वो कम होने लगी। और इस तरीके से जो 1798 में जो इनका लिरिकल बैलेड आया था उस समय तो दोनों को लोगों के बीच में बहुत ज़्यादा एज अ फ्रेंडशिप बहुत ज़्यादा क्लोजनेस थी, और 1810 के बाद वो क्लोजनेस धीरे धीरे कम होने लगी। और एक समय ऐसा आया कि दोनों एक दूसरे को देखना ही नहीं चाहते थे। दोस्तों ऐसा भी माना जाता है कि दोरोथी जो वर्ड्सवर्थ थी वो कॉलरिज को पसंद करने लगी थी और वो उससे शादी करना चाहती थी, बट कॉलरिज ने दोरोथी को एक्सेप्ट नहीं किया, उनके प्रपोजल को एक्सेप्ट नहीं किया। और ये भी एक रीज़न माना गया है कि वर्ड्सवर्थ और कॉलरिज की फ्रेंडशिप में जो दूरियाँ आई थी ये भी एक रीज़न को उसमें इंक्लूड किया गया। तो फाइन, यहाँ तक आप क्लियर होगा। In 1814, Wordsworth publishes The Excursion, which is intended to be the second part of three-part Recluse. दोस्तों, Recluse is divided into three parts: Prelude, Recluse, and Excursion. Fine. And second part is Excursion. William Wordsworth novel finishes the other two parts, means only prelude was finishes, but other two parts like excursion and recluse never finishes. And it's considered that when three parts, if the three parts finish, it is टू लॉन्ग पोयम इन कंपेरिजन टू पैराडाइज लॉस्ट। ऐसा कहा जाता है कि अगर ये तीनों पार्ट्स इनके पब्लिश यानी फिनिश हो गए होते तो ये पैराडाइज लॉस्ट से कई गुना लॉन्ग पोयम होती, बट सिर्फ प्रलूड इन्होंने फिनिश की थी और जो दो पार्ट थे एक्सकर्जन और क्लूज वो कभी भी वो फिनिश नहीं कर पाए। इन 1813 Wordsworth is appointed distributor of stamps for Westmoreland. 1813 ने उन्हें डिस्ट्रीब्यूटर अपॉइंट किया गया। Family moves to Radenmont, the Grasmer home, where he lives out the rest of life. And after that, whole family moves to Radenmont, Grasmer में, and वहीं पर उन्होंने जो उनके remainings days थे स्पेंड किया। इन 1834 सैमुअल टेलर कॉलरिज डाइज, और 1834 में उनके फ्रेंड्स कॉलरिज की डेथ हो जाती है। इन 1843 वर्ड्सवर्थ इज नेम्ड पोएट लॉरिएट ऑफ इंग्लैंड। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, वर्ड्सवर्थ was appointed poet laureate of England in 1843. Remember it? 1843 में उन्हें poet laureate of England appoint किया गया था। In 1847, Wordsworth's daughter Dora dies of tuberculosis at her birth and so on. इसके बाद 1847 में जो उनकी बहुत ही डियरेस्ट डॉटर थी डोरा, उसकी ट्यूबरक्लोसिस से डेथ हो जाती है। डिवेस्टेटेड बाई हर डेथ वर्ड्सवर्थ स्टॉप राइटिंग पोएट्री, और वो अपनी डॉटर की डेथ से इतने ज़्यादा दुखी होते हैं, इतने ज़्यादा टूट जाते हैं कि उन्होंने जो पोएट्री लिखनी ही बंद कर दी थी, बिकॉज ही लव्स वेरी मच हिज डॉटर डोरा। On April 23, 1850,
Wordsworth dies of pleurisy, an inflammation of the lining around the lungs. In 1850, William Wordsworth dies of pleurisy. This is a disease which has affected the lungs. And he is buried in St. Oswald Church in Grasmere. और उन्हें ग्रासमेर में सेंट ऑसवर्ड चर्च में बरीड किया गया था। After that, a few months his death, Mary Wordsworth publishes the prelude, autobiographical poem now considered to be the Wordsworth's masterpiece. And Wordsworth's masterpiece work, the prelude, was published after his death. This is the posthumous work. Because it was published after his death. Remember it, Mary Wordsworth publishes the prelude. Fine. So here I have discussed the full detail biography of William Wordsworth. I hope आपको समझ में आई होगी. If you need doubts, you can ask in comment box and लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए वीडियो को. और अगर आप इस चैनल में फ्रेंड्स अभी नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए. आज के लिए दोस्तों बस इतना ही. नेक्स्ट वीडियो में हम वर्ड्स के जो इम्पोर्टेंट वर्क्स हैं उनको डिस्कस करेंगे. तो वो वीडियो भी आप ज़रूर देखिएगा. और इसमें जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं, वैसे मैंने यहाँ पर जितने भी पॉइंट बताए डिस्कस किए हैं वो सारे ही इम्पोर्टेंट हैं. आप इन्हें शॉर्ट नोट में बना लीजिएगा और रिवाइज कीजिएगा, जो काफ़ी हेल्प होंगे आपके एग्जाम के लिए. फाइन. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो.